बंद करो ये कहना कि हर धर्म एक समान है। सबको यही सिखाओ, केवल हिंदू धर्म ही सबसे महान है। जय श्री। बंद करो ये कहना कि सब धर्म एक समान है और पूरी दुनिया जानती है कौन सा धर्म महान है और उस धर्म को फॉलो करने वाला सबके सब मुसलमान है और उस धर्म की किताब कुरान है और उस धर्म का नाम इस्लाम है। अल्लाह अकबर।